शरण तथागत दुनिया से हम है। क्या बोला कि ले लो शरण तथागत दुनिया से हम हारे हैं। क्यों हारे हैं? क्योंकि मैं आज तक आपके धर्म को नहीं जानता था, आपको नहीं जानता था। जो कहा है उस पर मैंने कभी विचार नहीं किया, लेकिन करुणा के सागर जब से मैंने आपकी शरण में आया हूं, जब से मैंने आपके मार्ग पे चलना सीखा है, तब से तथागत क्या बताऊं और क्या बोला दादा। और ले लो शरण तथागत दुनिया से हम है हारे। ले लो शरण तथागत दुनिया से हम है गौर करेंगे। हो भटकी हुई थी राह में अज्ञानता करुणा के सागर क्या बोला। हो भटकी हुई थी राह में अज्ञानता जहां और मुझको मिली शांति तुझ सा जहां। और कदम तुम्हारे ज्ञान में अरहत तुम्हारे ज्ञान में जीना सिखा दिया। ले लो हाँ ले लो शरण तथागत दुनिया से हम है हार। ले लो शरण तथागत दुनिया से करुणा का सागर। जब मैंने आपके धर्म को जाना है तो ऐसा लगता है सारे सुखों को पा गया हूँ। हे
वापिस आ गए। क्या बोला? ओ ले